जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी खैरियत से होंगे। मौसम की तब्दीली की वजह से बंदों के अंदर काफ़ी ज़्यादा अलामात आ रही हैं और जो अलामत आ रही हैं वो नज़ला, ज़ुकाम, खाँसी, बुखार, गला दर्द और साँस की तंगी का शिकार है। और हमारी जो आज की वीडियो है इसमें हम सीसीएल कंपनी का एक सिरप है पल्मोनॉल। पल्मोनॉल का फ़ायदा बताएँगे कि ये नज़ला ज़ुकाम खाँसी में कैसे फ़ायदा करता है। तो इसका जो तरीका इस्तेमाल है वो 1-1 चम्च सुबह, दोपहर, शाम नीम गर्म पानी के अंदर मिला के इस्तेमाल करें। अगर छोटे बच्चे हैं तो उनको आधी-आधी चम्च 1 चम्मच नीम गर्म पानी के अंदर मिला के दें, तो इंशाल्लाह फ़ायदा। और जो अगर आप इसकी ओवरडोज़ इस्तेमाल करते हैं तो उसके बाद आपको मुज़र असरात भी उससे भी सामना करना पड़ेगा। तो यानी 1-1 घूँट या 3-3 4-4 चम्मच एक दफ़ा में लेने से पेट में मरोड़, पेट में दर्द हो सकता है। तो इसलिए इसकी एक मकदार है कि इससे ऊपर नहीं जाना। 1-1 चम्च सुबह, दोपहर, शाम। अगर काफ़ी ज़्यादा बलगम या खाँसी का मसला है तो फिर 2-2 चम्मच, बड़ों के लिए बात कर रहा हूँ, वो 2-2 चम्च इस्तेमाल कीजिए। और अगर छोटे बच्चे हैं तो उनको आधी-आधी चम्च इस्तेमाल कीजिए। तो इंशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें ताकि आने वाली वीडियो का जो नोटिफ़िकेशन है वो आप तक बआसानी पहुँच जाए। अल्लाह हाफ़िज़।